कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज मैं अदनान गेमर आप सभी लोगों के साथ बोल्ट ऑडियो पावर बड्स की अनबॉक्सिंग वीडियो शेयर करने जा रहा हूं। तो गाइस, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, बोल्ट काफ़ी अच्छी कंपनी है, ब्रांड, जिसके हम ने पावर बड्स खरीदे हैं। तो गाइस, देखते हैं इस बॉक्स के अंदर हमें इस बॉक्स पर क्या क्या प्रोवाइड है। तो गाइस, इसके अंदर सबसे पहले तो हमें कॉल एंड म्यूज़िक कंट्रोल्स का ऑप्शन मिल जाता है, एंड जो सबसे बहुत बड़ी वाली एडवांटेज है, सिरी एंड गूगल वॉइस असिस्टेंट्स मिलता है। एंड जो हमारी तीसरी सबसे बड़ी एडवांटेज है, इसके अंदर नॉइस कैंसिलेशन लगा हुआ है। एंड इसके अंदर BT 5.5 वर्जन 5 लगा हुआ है, जो ऑटो पेयर करता है बोथ एयरबड, जो कि दो एयरबड्स होते हैं हमारे, ये अलग अलग डिवाइसेस में एक बारी में अलग अलग दो डिवाइस के अंदर कनेक्ट हो सकते हैं। एंड दूसरा हमारा ऑप्शन है स्टेरियो कॉलिंग एंड माइक, तीसरी एडवांटेज। तो गाइज, हमने ये बोल्ट ऑडियो अमेजोन से बाय करा है, तो हमें ये 1800 का पड़ा है। तो गाइज, चलिए हम इसे अनबॉक्स करते हैं। जब तक हम इसे अनबॉक्स करते हैं तो आप वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। चलिए हम इसे अनबॉक्स करना शुरू करते हैं। तो गाइज, हमें शुरुआत में ऐसा देखने को मिलता है। तो हम पहला बॉक्स हटाएंगे। चलिए गाइज, हमने हटाया है। पहले हमें इसके अंदर यूज़र मैनुअल निकलता है, जो कि मेन है। एंड ये क्या है, ये हमें बोल्ट ऑडियो की तरफ से वारंटी कार्ड दिया गया है, 1 ईयर वारंटी। तो चलिए गाइज, इस सबको साइड रखते हैं एंड आगे कंटिन्यू करते हैं। चलिए गाइज, तो अब हम देखते हैं, इसके अंदर हमें एक रेड बॉक्स मिला है, उसके अंदर देखते हैं ये क्या है। तो गाइज, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं, हमने इसे ओपन करा तो हमें इसके अंदर दो एयरबड बूफर्स निकले, जो कि चेंज करने के काम आते हैं बार बार, जो ख़राब हो जाते हैं, कहीं गिर जाते हैं। एंड सेकंड जो हमारी एडवांटेज, टाइप सी। तो गाइज, आप देख सकते हैं, ये टाइप सी की डाटा केबल है, टाइप सी। चलिए गाइज, नेक्स्ट देखते हैं अब हमारे हैं बोल्ट की बात। चलिए गाइज, तो हमने फाइनली बोल्ट की बॉक्स को निकाल लिया है। फाइनल जो बॉक्स है, इसके अंदर ये आप देख सकते हैं, प्लास्टिक की कवरिंग है, इसके अंदर एक बैटरी लगी हुई है, ये चार्जिंग का ऑप्शन है इसका। तो गाइस, चलिए अब हम इसे ओपन करते हैं। तो गाइस देखिए, हमने इसे ओपन करा तो ये इस टाइप के हो गए फाइनली। एंड जो गाइस, इसके अंदर मेन एडवांटेज, नई एडवांटेज जो बोल्ट की तरफ से हमें प्रोवाइड हुई है, तो वो हम दिखाना चाहेंगे आपको। तो गाइस, इसमें जो हमारी सेकंड एडवांटेज है, एक तो ये है, इससे हम इसकी जो बॉक्स है इसको चार्ज कर सकते हैं। एंड जो हमारा ये सेकंड है, ये हमें मोबाइल चार्ज, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं कि इसमें USB डिबक दे रखा है, तो हम इसमें कोई सा भी इससे मोबाइल भी चार्ज कर सकते हैं। तो गाइस, हम आपको प्रैक्टिकली एक मोबाइल भी चार्ज करके दिखाएंगे टाइप सी की डाटा केबल से। तो गाइस, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं कि हमने इसे एक मोबाइल को चार्ज पे लगाकर दिखाया है। देख सकते हैं कि ये चार्ज होने लगा है। तो गाइस, देख सकते हैं कि ये चार्ज कर रहा है ऑलरेडी। तो गाइस, देख सकते हैं कि फाइनली हमने पूरा बॉक्स ओपन कर लिया है। तो ये हमें अमेज़ॉन की तरफ से मिला है। हमने इसे अमेज़ॉन से 1799 में बाय करा है ऑनली, एंड फ्री डिलीवरी चार्ज, नो डिलीवरी चार्ज। ओके गाइस, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। ओके गाइस, बाय बाय।